अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक स्पेशल फ़ोन नोकिया 106 106 नोकिया का फ़ोन बिल्कुल कैमरे के बगैर और डुअल सिम के साथ 800 की बैटरी 800 mAh की बैटरी और इसके अलावा 1.8 इंच की एलसीडी। और इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, इसमें आप 15 घंटे तक आप इसको मुसलसल इस्तेमाल कर सकते हैं और स्टैंड बाय टाइम इसकी 22 दिन है और 22 दिन तक आप तकरीबन इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, फर्दर इसमें 2000 कॉन्टेक्ट आप सेव कर सकते हैं और इसके अलावा आप इसमें सेम टाइम डुअल सिम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें मेमोरी कार्ड की सहूलत मौजूद है या फिर नहीं है, ये आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन वीडियो में जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि काइंडली हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ बेल का नोटिफिकेशन भी ऑन करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मिल सके। तो फ्रेंड चलते हैं, कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। ओके फ्रेंड्स, तो ये नोकिया 106 नोकिया 105 के बाद ये लॉन्च किया गया है और मैं आपको बताऊं, इसमें 2000 कॉन्टेक्ट आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। सबसे जो अहमियत की हामिल है तो ये इस वजह से है क्योंकि इसमें 2000 आप कॉन्टेक्ट सेव कर सकते हैं और साथ आप इसमें 2000 एसएमएस भी आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। 2000 एसएमएस जब तक इसमें पूरी ना हो तो ये आपको लो स्टोरेज का ऑप्शन नहीं देगा। तो फ्रेंड्स आप इसमें ये दोनों फैसिलिटी आप हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, इसमें आप डुअल सिम के साथ आप मेमोरी कार्ड बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते और इसमें आपको 1 साल की वारंटी और मेरे पास जो फ़ोन है डार्क ग्रे कलर है और ये मेड बाय वियतनाम है, पाकिस्तान के लिए स्पेशली बनाया गया है। और ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर पीटीए से तस्दीक शुदा है। एडवांस टेलीकॉम की तरफ से इसमें आपको 1 साल की वारंटी दी जा रही है और आप इसके साइड व्यू भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ और आप लोगों ने कहीं नहीं जाने, वीडियो को आखिर तक देखनी है। और आपको अगर कोई क्वेश्चन है इस फ़ोन के बारे में और किसी चीज़ की आपको समझ नहीं आ रही है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं और अपना कॉन्टेक्ट नंबर दे के आप ये फ़ोन अपने लिए डिलीवर भी कर सकते हैं, तो हम आपको ये टीसीएस करवा देंगे। तो फ्रेंड्स चलते हैं, मैं इसको कर लेता हूँ अनबॉक्स और आप लोगों ने वीडियो को आखिर तक देखनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी। तो फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट एंड गेट इनटू द वीडियो। ओके फ्रेंड, तो टाइम बचत के लिए मैंने इसको पहले से ओपन कर दिया था। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं इसमें हमें क्या चीज़ मिलती है। मैं आपको बता दूं, ये आपको कंपनी की तरफ से सबसे पहले आपको ये एक वारंटी कार्ड, एडवांस टेलीकॉम कस्टमर केयर सेंटर। तो इसमें आपको लोकेशन भी आपको बताई जा रही है कि आप कौन कौन सी शहर से इसकी वारंटी को क्लेम कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं सक्कर, बावलपुर, रावलपिंडी, पिशावर वगैरह वगैरह। और इसके नीचे लिखा हुआ है कि पाकिस्तान का भरोसा, तो बिल्कुल हमें भरोसा है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, इसको आप फिल भी कर सकते हैं और अगर आप फिल ना भी करें तो कोई बात नहीं है। तो चलते हैं, मैं आपको बता दूं इसमें सेकेंडली हमें क्या चीज़ मिलती है। इसमें हमें एक फ़ोन है और मतलब नोकिया 106 का डिवाइस। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये ग्रे डार्क कलर है और ये इसकी आप शेप देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त शेप बनाया गया है और ये आप स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। और ये नोकिया 106 का डिवाइस है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स ये ऊपर आप इसकी हैंड फ्री जैक्स और चार्जिंग बेस आप देख सकते हैं, इसके साथ एक टॉर्च लाइट। तो फ्रेंड्स ओके फ्रेंड्स, तो आप इसकी कीपैड को भी मुलाहिजा कर रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे रिंगर, यहाँ पे आप आपका जो फ़ोन है यहाँ पे इसका माइक लगा हुआ है और आप इसको देख सकते हैं फ्रेंड्स। कीपैड को आप मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ ताकि आपको फिर एसएमएस करने में परेशानी ना हो और आप इसके एसएमएस फीचर को आसानी से यूज़ कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं, ये डुअल सिम के साथ ये आपको ये फ़ोन कंपनी की तरफ से प्रेजेंट किया जा रहा है नोकिया की तरफ से और आप इसको परचेज़ कर सकते हैं किसी भी ऑथोराइज डीलर से। आप हमारे से भी ऑर्डर करवा सकते हैं GSK7 टेलीकॉम से और हमारे वेब पेज पे भी आप लोग वहाँ से भी आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। तो हम आपको ऑनलाइन ये सेंड कर सकते हैं, करा सकते हैं, आपको डिलीवर कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं कि आप हमें यूट्यूब चैनल के ज़रिए भी फॉलो कर सकते हो। इसके अलावा हमारी वेबसाइट www.gscation.com वहाँ पे भी आप हमें ऑर्डर दे सकते हैं, तो वहाँ से हम आपको फिर फॉरवर्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह आपको ये डिवाइस मिल सकती है। इसके अलावा अगर आप इसके बारे में कोई और आपके ज़हन में कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हम आपको आंसर करेंगे। तो फ्रेंड्स ये आज का डिवाइस नोकिया 106 और इंतहाई मुनासिब रेट में, और इसमें कैमरे की फैसिलिटी मौजूद नहीं है। तो काफ़ी हद तक जो लोग हैं वो इस वजह से इसको पसंद करते हैं क्योंकि उनको कैमरा नहीं चाहिए, और या फिर सिक्योरिटी रीज़न की वजह से किसी ऐसे डिपार्टमेंट में हो जहाँ पे कैमरा अलाउड ना हो, तो वहाँ पे उनके लिए ये डिवाइस काफ़ी हद तक मुफीद साबित हो सकता है। तो इस वजह से ये फ़ोन मैं उनको सजेस्ट करने जा रहा हूँ कि आप ये फ़ोन परचेज़ कर ले, और 2000 कॉन्टेक्ट और साथ 2000 एसएमएस की फैसिलिटी आप इसमें हासिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और इसकी इनसाइड आपको मैं इसकी जो बॉडी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आप इसके ढक्कन को आप ओपन कर सकते हैं यहाँ से। ओके, मैं थोड़ा सा वीडियो को जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो और आपको वीडियो सही साफ़ सुथरी रहे। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखा दूँ, ये फ़ोन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आप SIM 1 और SIM 2 यहाँ पे आप लगा सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको बताऊँ फ्रेंड्स, इसमें आप मेमोरी कार्ड बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते हैं, इसमें ये फैसिलिटी मौजूद नहीं है। और इसके अलावा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका टॉर्च लाइट और इसकी बॉडी, तो ये इसके ऊपर फ्रेंड्स लिखा हुआ है। मैं आपको ये भी बता दूं कि इसमें जो फेक मोबाइल होते हैं या इंडियन मेड बाय इंडियन होते हैं या फिर मेड बाय चाइना, तो एक ओरिजिनल बनाता है और दूसरा कॉपी फ़ोन भी बनाते हैं। तो उन चीज़ों से आप लोगों ने होशियार रहना है, तो उस चीज़ का ख्याल करना है आप लोगों ने। इसके ऊपर लिखा हुआ है वियतनाम, तो ये वियतनाम का जेन्युइन फ़ोन है। और अगर आप इस तरह का फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप किसी भी ऑथोराइज़ डीलर से ख़रीद लें, और इस तरह लोकल मार्केट में आप लेंगे तो आपको परेशानी का सामना भी हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये फ़ोन है और आप इसको गौर से देख सकते हैं। और इसकी बैटरी है, मैं आपको दिखा देता हूँ इस फ़ोन में और क्या क्या चीज़ें इस बॉक्स में हमें मिलती है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है लेकिन इसका फ़ायदा आपको मिलेगा क्योंकि इसके बिल्कुल अब हम गहराई में जा रहे हैं। तो ये फ़ोन आपको मैं बिल्कुल तफसील से इसकी हर एक एक पुर्जे के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ आज। तो फ्रेंड्स दिखा देता हूँ आपको इस बॉक्स में क्या है, तो चलते हैं मैं आपको शो कर देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो सेकंडली आप इसमें देख सकते हैं ये हमें इसमें एक बैटरी और कंपनी की तरफ से हमें इसमें दी जा रही है। तो मैं आपको ऑन करके इसको दिखा देता हूँ। ये हम इसमें इंसर्ट कर लेते हैं। तो इसके बाद फ्रेंड मैं आपको बताऊँ, इसमें एक चार्जिंग एडाप्टर आप देख सकते हैं, ये चार्जर इसका। और इसके अलावा इसमें हैंड फ्री बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। तो ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस मोबाइल के साथ आपको हैंड फ्री नहीं दी जा रही है नोकिया के साथ। तो कोई मसला नहीं, हमें हैंड फ्री नहीं चाहिए लेकिन फ़ोन हमें अच्छा चाहिए। तो फ्रेंड्स इसको मैं ऑन कर लेता हूँ और दिखा देता हूँ आपको इसकी फर्स्ट इम्प्रेशन। तो ये आप देख सकते हैं मैंने इसको ऑन कर दिया। नोकिया फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स, आप लोगों ने यहाँ से इंग्लिश हो या जो भी आप लोगों ने लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, तो इसमें उर्दू, फ़ारसी और पश्तो की ज़ुबान भी मौजूद है। यहाँ से हमने ऑटोमेटिक पे ओके करनी है। तो ये हमारा सेट बिल्कुल रेडी हो गया, रेडी फॉर यूज़। तो ये यहाँ आप इसमें 2 सिमें भी डाल सकते हैं। और ये मैं आपको बताऊं कि इसमें फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये इसके मेन्यूज़ हैं और कुछ गेम्स वगैरह भी इसमें मौजूद है, डेंजर डैश। और इसके अलावा ये सेटिंग्स, कॉल लॉग, कॉन्टेक्ट, क्लॉक और FM रेडियो। इसके अलावा SMS और ये फ्लैश लाइट है इसमें, और कैलकुलेटर है इसमें। तो फ्रेंड्स ये इसके कुछ फीचर हैं, आप देख सकते हैं।
यहाँ पे ये 3-4 इसमें गेम है, तो फ्रेंड्स इसको आप एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो नोकिया 106 के बारे में। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक और हैंडसेट के साथ इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे, और अभी मुझे दीजिएगा इजाज़त। और वीडियो भी काफ़ी लंबी हो गई, लेकिन मैंने आपको बताया था जिस तरह की इसका आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इंशाल्लाह आपको मज़ीद इस तरह अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आएंगे, लेकिन आप लोगों ने एक काम करना है, हमारे चैनल को करना है सब्सक्राइब, और साथ घंटी का ऑप्शन आप लोगों ने इनेबल करनी है, ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो फ्री में मिल सके। तो इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए हमें दीजिएगा इजाज़त। कीप वॉचिंग GS के 7। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।